एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्ष एक बड़ खबर अथवा पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। बर्तमान जहाँ सूचना मिली ओडिशा रे 6 और 7 तारिख में प्रबल मात्रा वर्षार संभावना रही। तेबे सतर्क सूचना जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे आगामी ओडिशा रे 6 और 7 तारिख में अधिक मात्रा वर्षा रही बेले केउ सब जिले में अधिक मात्रा वर्षार संभावना रही एवं यार प्रभाव ओडिशा उपर केते प्रतिशत रहिबो ताने वीडियो संपूर्ण अपडेट पाई परिबे। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित संपूर्ण सूचना मो चैनल रे आपण पाई परिबे। ताले लेट न करी चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली आसंता 6 और 7 तारिख में राज्य में प्रबल मात्रा वर्षार संभावना रही। एसह केते जिले में प्रबल मात्रा वर्षार संभावना को जारी कर बिजली घड़घड़ी सहित वज्रपात संभावना रही जमापड़ी। से सतर्क सूचना जारी कर आंचलिक जलवायु केन्द्र अथवा भुवनेश्वर आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर मिलता बुलेटिन अनुसार आसंता 6 तारिख मध्य मयूरभंज, केन्दुझर, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, ढेंकानाल, कटक, खोर्धा, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, नयगढ़, पुरी जिले में केतेक स्थान में प्रबल मात्रा वर्षार संभावना रही। सब जिले में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा हो पारे बोली जमापड़ी। सेहीपरि केन्दुझर, मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, कटक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, पुरी, खोर्धा, नयगढ़, गंजाम, कंधमाल, रायगड़ा, गजपति जिले में वज्रपात सह घड़घड़ी मारिबार संभावना रही। येलो वार्निंग जारी कर सूचना अनुसार 7 तारिख में देवगढ़, संबलपुर, अनुगुल, बौद्ध, ढेंकानाल और कटक जिले में प्रबल मात्रा वर्षार संभावना रही। एसह सब जिले में 12 ରୁ 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होबार संभावना रही। सेहीपरि मयूरभंज, केन्दुझर, जाजपुर, खोर्धा, नयगढ़, कंधमाल, कलाहांडी, बलांगीर, सोनपुर, बरगढ़, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़ जिले में केतेक स्थान में प्रबल मात्रा वर्षार संभावना रही। एसह सब जिले में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षार संभावना रही जमापड़ी। से येलो वार्निंग जारी कर सेहीपरि 8 तारिख में केन्दुझर, ढेंकानाल, अनुगुल, देवगढ़, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, बरगढ़, संबलपुर, बलांगीर और नुआपड़ा जिले में केतेक स्थान में प्रबल मात्रा वर्षार संभावना रही। सब जिले में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होब बोली जमापड़ी। येलो वार्निंग जारी कर तेबे ओडिशा रे आगामी दिन में प्रबल मात्रा वर्षार संभावना रही बेले आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर वार्निंग जारी कर तेबे जहाँ जमापड़ी 6 ରୁ 8 तारिख भितर ओडिशा रे अधिक मात्रा वर्षार संभावना रही किछि स्थान में। तेबे ओडिशा रे अधिक मात्रा वर्षार संभावना रही बेले आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर वार्निंग जारी कर आपण मैंने अलर्ट रहंतु। तेबे आपण मैंने केउ जिल्लारू आम वीडियो को देखुछन्ते, आपण अंचल में वर्षार परिमाण केउ भली रही वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करी जणांतु। आज पई प्रश्न, ओडिशा पूर्वतन मुख्यमंत्री किए थिले एवं तांको पूरा नाम कौन? तेबे वीडियोटी भल लगी वीडियो को लाइक करंतु, सांगसाथी मान सहित वीडियोटी को अधिक मात्रा शेयर करंतु। जदि आम चैनल आपण नुआ अछन्ते, प्रथम थर आम चैनल आपण वीडियो देखुछन्ते ताले चैनल टी को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित संपूर्ण सूचना आम चैनल आपण पाई परिबे। प्री रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।